أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله على بقية الله الأعظم امام حسین علیہ السلام. فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور ہمارے بقیہ جتنی بھی نشریات ہیں ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں، جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امیزون فائر ٹی وی اور اپل ٹی وی کے ذریعے سے. منجی عالم بشریت حضرت امام عصر علیہ السلام کے عنوان سے ہمارے گفتگو کا سلسلہ جاری اور ساری ہے، اور اس میں بالخصوص جو مرکزیت ہم جس موضوع کو دے رہے ہیں وہ معرفت ہے. لیکن ظاہر ہے کہ معرفت میں بھی بہت سارے عناوین ہے، اور بہت سارے پہلوؤں سے معرفت کے اوپر گفتگو کی جا سکتی ہے. تو اس امر کو اور اس موضوع کو حل کرنے کے لیے ہم علماء اعلام پوری دنیا سے اردو زبان علماء کو دعوت کرتے ہیں، اور ان سے معرفت کے عنوان سے سوال جواب کا سلسلہ کرتے ہیں. البتہ معرفت وہ حقیقت ہے کہ جس کے بارے میں خود اللہ سبحانہ و تعالی، چونکہ اس میں جو ہے وہ ضروری جو چیزیں ہیں وہ معرفت میں، چونکہ خلقت الہی جو ہے وہ معرفت کے یعنی مقصد جو تھا وہ معرفت تھی. تو آج ہمارے ساتھ جو مہمان موجود ہے حضرت حجت الاسلام المسلمین استاد علامہ سبط حیدر زیدی صاحب مشہد مقدس سے، اور انشاءاللہ ان سے سوالات جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ خیریت سے ہے انشاءاللہ؟ الحمدللہ، خدا کا شکر ہے. آپ سنائیں، آپ بھی خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. قبلہ، سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کے تمام اراکین کی طرف سے اور امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ نہایت ہی مصروفیات کے باوجود آپ تشریف لائے اور ہم یہ عزت بخشی. میں بھی اپنی جانب سے آپ سبھی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ حقیر کو یہ موقع نصیب کیا ہے آپ لوگوں نے کہ ہم آپ مومنین کی خدمت میں مذہبی اعتبار سے کچھ اپنے فرائض انجام دے سکیں، اور اپنے تمام ہی سامعین و حاضرین و ناظرین کی خدمت میں اپنی جانب سے سلام عرض کرتا ہوں. علیکم السلام. قبلہ، ظاہر ہے کہ ہمارے گفتگو کا جو محور ہے وہ امام زمان علیہ السلام کی شخصیت اور آپ علیہ السلام کی معرفت ہے. تو اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایک تو جو مومنین کے سوالات ہوتے ہیں وہ علماء کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ جو اعتقادی سوالات ہوتے ہیں یا مخالفین کے اشکالات ہوتے ہیں، تو وہ سوالات بھی کوشش کرتے ہیں کہ علماء کے سامنے پیش کیے جائے اور ان کے صحیح طریقے سے جواب لے سکے. تو پہلا سوال قبلہ جو ہمارا ہے وہ بھی در حقیقت ایک اشکال ہے. اشکال کچھ اس طریقے سے ہے کہ جیسے قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی نے نبوت کا صریحاً اور صراحتاً اعلان فرمایا، تو اگر چونکہ ہم شیعہ مذہب کا یہ عقیدہ ہے کہ امامت ضروریاتی دین میں سے ہیں، تو اگر امامت اتنی ہی یعنی ان کی اہمیت تھی تو کیوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صریحاً نبوت کی طرح امامت کا تذکرہ نہیں فرمایا؟ اس پر اگر آپ وضاحت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حقیقت یہ ہے کہ امامت کا اتنی ہی صراحت کے ساتھ کہ جتنا نبوت کا تذکرہ ہوا ہے قرآن کریم میں موجود ہے. جی، لیکن چونکہ یہ مذہب شیعہ کا مسلمات میں سے ایک عقیدہ ہے، بے شک، اور دوسری طرف مخالفین شیعہ جی چونکہ اکثریت ہے، اور ان اکثریت کی وجہ سے ایک ایسا غلبہ چھا گیا ہے لوگوں کے افکار پر کہ ان کو یہ محسوس ہوتا ہے صحیح کہ شاید مذہب شیعہ میں کے جو عقائد ہیں ان کا قرآن میں کوئی تذکرہ نہیں ہے، یا ہے بھی تو شاید اتنی صراحت کے ساتھ نہیں ہے. صحیح. ورنہ حقیقت یہ بہت سے عقائد ہیں، بہت سے عقائد ہیں. مثلاً میں مثال نہیں دینا چاہ رہا تھا، لیکن
मसलन नमाज का 3 वक्त पढ़ना या 5 वक्त पढ़ना, जी जबकि कुरान में सराहतन 3 वक्त का टाइम है, 5 का कहीं कोई कुरान में तस्करा नहीं है। सही नमाज तुलू शम्स इला गसक लैल व कुरान अल-फज्र, जी पूरे कुरान सिर्फ एक आयत है जहां पर नमाज का औकात बयान हो रहे हैं, वो भी 3 वक्त। लेकिन अब चूंकि मुखालिफीन की तादाद इतनी ज्यादा है कि हमारे शिया के जहन में भी आता है कि भाई हम लोग 5 टाइम नमाज क्यों नहीं पढ़ते। सही, उनकी तरीकाम में अहले सुन्नत की सही बुखारी सही मुस्लिम में इब्ने अब्बास से रिवायत है कि हमने पैगम्बर के साथ जोहरैन की 8 रकत और मगरबैन की 7 रकत एक साथ पढ़ी है, न बारिश न तूफान न जंग कुछ नहीं। लेकिन चूंकि उनका गलबा है, आज हमारे शिया खुद हमसे पूछते हैं कि जनाब हम 5 टाइम नमाज क्यों नहीं पढ़ते। जी बिल्कुल, इस तरह और भी बहुत से मुवारिद हैं मुता के मुतालिक, सराहतन आयत मौजूद है चूंकि उनके यहाँ हराम हो चुकी है, आज हमारे शिया खुद पूछते हैं कि जनाब ये कहाँ से साबित है। बिल्कुल, चूंकि बहुत से अकायद ऐसे हैं कि जो हमारे मजहब में मुसलमात में से हैं और कुरान में साबित है, लेकिन चूंकि मुखालिफिन नहीं मानते हैं और मुखालिफिन का गलबा है दुनिया में, अक्सरियत उनकी है, तो ये ऐसा महसूस होने लगता है उनकी तबलीग की वजह से कि शायद ये हमारा अनोखा अकीदा है और इसका वजूद कुरान में नहीं। उन्हीं में से इमामत, इमामत नबुव्वत की तरह मुसलमात में से है और कुरान में सरीहन इसका तस्करा मौजूद। सही, देखिए हकीकत है कि कुरान में इमामत के मुतालिक 2 तसव्वुर किए जा सकते हैं, अलबत्ता इमामत ही के नहीं दुनिया के हर चीज के लिए, एक है मफहूम एक है मिसदाक। सही, मफहूम इमामत और मिसदाक इमामत, मफहूम इमामत इतना ही तस्करा है कि जितना खुद रिसालत का तस्करा है एक हुज्जत इलाही की हैसियत से। मफहूम अलबत्ता कहीं कहीं खुद लफ्ज इमाम के जरिए से आया है, सही, कहीं कहीं खलीफा के जरिए से, कहीं कहीं उलिल अम्र के जरिए से, कहीं दूसरे अल्फाज, बेशक, वरना कुरान करीम में खुद इमामत का उनवान, मसलन जनाब इब्राहिम के लिए वइदिबतला इब्राहिम रब्बहु बिकलमातिन फअतम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, सुभान अल्लाह, इससे ज्यादा सराहत और क्या होगी। बेशक कि खुद आलम जनाब इब्राहिम को कह रहा है कि हमने जब इब्राहिम का इम्तहान ले लिया जी। और जनाब इब्राहिम इम्तहान में कामयाब हो गए जी। तो तब हमने कहा इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, इब्राहिम हम आपको लोगों का इमाम बना रहे हैं। सुभान अल्लाह, इमाम, अगर ये अकीदा यूं ही ख्यालाती अकीदा होता, यूं ही शियों का मनघड़त नाऊज़ु बिल्लाह अपनी तरफ से बनाया हुआ होता, तो कुरान करीम में इतनी सराहत के साथ कि हम तुम्हें लोगों का इमाम बना रहे हैं जी। इसके अलावा तकरीबन 12 आयतें ऐसी हैं कि जहां पर सराहतन इमामत का तस्करा है, सराहतन, यानी इमाम आया है, लफ्ज़ इमाम आया है, जैसे कि हमने ये मिसाल आपके सामने जनाब इब्राहिम के सिलसिले में पेश की जी। उसके अलावा भी मसलन हम अपने उन बंदों को इमाम बना देते हैं कौम का, वजअलनाहुम आइमतन यहदून बिअम्रिना, वजअलना लहुम आइमतन यहदून लिअम्रिना, इस तरह के इस मफहूम की आयात 1-2 नहीं है, कई हैं। सुभान अल्लाह, उसके अलावा यौम नदउ कुल्ल उनासिम बेइमामिहिम, हम रोज़े कयामत हर शख्स को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे जी। इमाम होगा जब ही तो बुलाएंगे, बेशक बेशक, कुरान का अकीदा है जब ही तो बुलाया जाएगा, बेशक। इमामत का कोई एक मुस्तकिल अकीदा था, तभी तो जनाब इब्राहिम को कहा जा रहा है कि आप इम्तहान में कामयाब हो गए हैं लिहाजा हम आपको इमाम बना रहे हैं। अगर अकीदे इमामत मुहमलात में से होता, मुबहमात में से होता, तो वहां पर जनाब इब्राहिम के तेवर मुख्तलिफ होते। बेशक, मसलन अगर आपको कोई ऐसा इनाम, ऐसा जायजा, ऐसी गिफ्ट दी जाए जो आपकी नजर में बहुत ही मोतबर हो, मुस्तनद हो, आपको लेने के बाद खुशी हो, तो उसमें आप तवक्को रखेंगे कि ये और मिले मुझे, क्योंकि इसमें एक एतबार है, बेशक, इसमें बहरहाल आपकी खुशी का सबब है, यकीन। लेकिन अगर आपके लिए मुफ़्हम हो, आपके लिए मुजमल हो, पेचीदा हो, समझ में ना आए, तो आप उसके बारे में इस्तेफामिया लहजे में देखेंगे क्या चीज है मुझे दी जा रही है, मुझसे इतना बड़ा इम्तहान लिया गया है, और इम्तहान लेने के बाद जब मुझे इनाम गिफ्ट जायजा दिया जा रहा है तो ऐसी चीज है जो मेरे लिए नामफहूम। यहाँ पे देखिए खुदाबंद आलम ने जनाब इब्राहिम से इम्तहान लिया, व इदिबतला इब्राहिम रब्बहु बिकलमातिन,
इम्तहान में फातम्मा हुन्ना, जब वो इम्तहान में कामयाब हो जाते हैं तो इम्तहान की कामयाबी पर खुदावंद आलम उनको एक सर्टिफिकेट दे रहा है जी, खुदावंद आलम को ओहदा बढ़ा रहा है, खुदावंद आलम उनको मकाम अता कर रहा है। ये मकाम अगर मुजमल या मुबहम होता जी, तो जनाब इब्राहिम के यहाँ ऐसे सवालिया लहजा होता कि परवरदिगार इतना बड़ा इम्तहान लेने के बाद, ये मामूली सी शय, इतना बड़ा इम्तहान लेने के बाद ये मुबहम सी शय, बेशक सवाल इन्हीं जनाब इब्राहिम को जब लिन्ना से इमामा है तो वहां से इब्राहिम का लहजा देखिए जी, काला अमीन दुर्यती, फौरन एक इल्तिमास है, गुजारिश है, ख्वाहिश है, परवरदिगार ये ओहदे इमामत मेरी औलाद में से भी, यानी इसका मतलब ये है कि ये ओहदा इतना बुलंद है, इतना बुलंद वाला है कि इब्राहिम इस ओहदे को पाके खुश भी हो रहे हैं और खुश होने के साथ साथ अपनी औलाद के लिए भी तमन्ना कर रहे हैं, काश ये ओहदा मेरी औलाद को मिलता। जबकि मुसल्लम है कि इब्राहिम का इम्तहान जब हुआ है कि इब्राहिम नबुवत पे फाइज हैं, रिसालत पे फाइज हैं, साहिब शरीयत हैं, और यानी गोया कि उन उलुल आजम पैगंबरों में से एक हैं, रिसालत नबुवत हत्ता बेशक, जो जनाब इब्राहिम को खुसूसी एक मकाम और हैसियत है, खुल्लत के बाद इम्तिहान हो रहा है, इम्तिहान के बाद इमामत मिल रही है, यानी यहां से इमामत उन मुसल्लमात में से साबित होती है कि न फकत एक अल्लाह के मनासिब में से एक मनसब है, बल्कि मनसब इलाही के साथ साथ अजीम तरीन मनसब है। बेशक, चूंकि आपने देखा कि जाहिर नबुवत होने के बाद, रिसालत होने के बाद, खुल्लत होने के बाद, उलुल आज़्म होने के बाद, साहिब शरीयत के बाद, अब इम्तिहान और इम्तिहान के बाद इमामत। अगर इम्तिहान के बाद और ओहदा होता तो हम उसको मानते, इमामत का मतलब यह है कि इमामत अजीम तरीन ओहदा है, बेशक, जिसका करीम में खुद लफ्ज इमामत के नाम से खुद लफ्ज इमाम तकरीबन 12 आयतों में, जैसे हमने अभी चंद आयतें पढ़ी, और यहाँ जनाब से लेकर के उधर रोजे कयामत तक यौमन अदउकुल्ला नासिम बे इमामहिम, हर शख्स को उसके इमाम के साथ बुलाया जाएगा। जाहिर इमामत कोई इलाही मनसब है जिसकी वजह से बुलाया जा रहा है, ये तो है लफ्ज। उसके अलावा हमने अर्ज किया कि फकत लफ्ज इमाम नहीं, इमामत के अलावा और दूसरे अल्फाज से उलिल अम्र मिनकुम, अतियुल्लाह अतियुर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, खुद उलिल अम्र मिनकुम वलिय अम्र करार देना, ये वली अम्र मुस्लिमीन तमाम मुसलमानों पर विलायत रखने वाला, बेशक इस फिर खुद में गदीर में और ऐलान गदीर में है, मन कुन तो मौला हो फादा अली उन मौला, सुभान अल्लाह, जिसका मैं मौला इसका अली मौला है, नहीं वही विलायत जिसका तस्करा कुरान करीम किया है कि जो मदारी इत्तेफाक से यहाँ पे नुकात भी देखें, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र, तीन की इताअत अल्लाह ने चाही है, एक अल्लाह की इताअत, एक रसूल की इताअत, एक उलिल अम्र की इताअत, लेकिन लफ्ज दो जगह आया है, अतीउल्लाह अतीउर रसूल व उलिल अम्र, और उलिल अम्र को अत्फ किया गया है रसूल पर, बेशक, जबकि अगर उलिल अम्र रसूल से हट के अलग कोई मामूली ओहदा होता तो यहाँ पे तीन होते कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व अतीउ उलिल अम्र, बेशक, लेकिन उलिल अम्र अतीउ उलिल अम्र के लिए अलग नहीं आया है जी, यानी क्या मतलब, यानी मतलब ये कि अतीउल्लाह अलग है, अल्लाह की इताअत, चूंकि अल्लाह की इताअत फकत और फकत उसके फरामीन के जरिए से है कुरान करीम के, चूंकि खुदा जिस्मो जिस्मानी खुदा है, खुदा आपको नीचे उतर के रोजा रख के नमाज पढ़ के नहीं दिखलाएगा, जैसे उसकी इताअत और है क्योंकि वो जिस्म नहीं रखता, लेकिन पैगंबर की इताअत फरमान के अलावा अमल से भी है, चूंकि ये नमाज पढ़ के भी दिखलाएंगे, रोजा रख के भी दिखलाएंगे, वजू करके भी दिखलाएंगे, हज करके भी दिखलाएंगे, तो इनकी इताअत फरमान में भी है, अमल में भी है जी। अब इसी इताअत पर अत्फ किया है उलिल अम्र को, सुभान, यानी ये कि उलिल को हम बना रहे हैं, उसमें और रसूल में कोई फर्क नहीं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जैसे रसूल की इताअत वाजिब है वैसे ही उलिल अम्र की, सुभान, उलिल अम्र यानी विलायत अम्र रखने वाला, उली विलायत से है, साहिब विलायत, कौन है साहिब विलायत, अब ये गदीर और उसके अलावा और मुतअद्दिद अहदीस, लेकिन गदीर तो हम सराहते नहीं कर अर्ज कर रहे हैं कि हमारे मोमिनीन के लिए रोशन की तरह वाज़े, बिल्कुल, पैगंबर ने मन कुन तो मौला हो फहदा अली, जिसका मैं मौला हूँ, उसमें भी पैगंबर ने अलस्त औला बेकुम मिन अनफुसिकुम और सराहत खुतबे में पहले इकरार लिया है, क्या मैं तुम लोगों पर तुम्हारे नफ्सों से औलवियत और हाकिमियत नहीं रखता हूँ, नफ्सों से ज्यादा
कालू बला, सबने कहा बला, जी हाँ या रसूलल्लाह। तब फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला, यानी वही माने विलायत व इमामत। तो हमने अर्ज ये किया कि इमामत कभी कभी खुद लफ्ज इमाम के जरिए से कुरान करीम में आया है, कभी कभी दूसरे अल्फाज से जिनमें से कभी अली अम्र के जरिए से है, उलिल अम्र के जरिए से, कभी कभी लफ्ज़ के जरिए से है, कभी कभी वजारत के जरिए से, विसायत के जरिए, मुख्तलिफ अल्फाज में। तो ये वो मफहूम है, मफहूम इमामत जो कुरान करीम में उन मुसल्लमात में से है, उन मुसल्लमात में से है कि खुद मुखालिफ शिया भी इनकार नहीं कर पाते। आप ये देखें कि इब्न हजर मक्की ने अस्सवाइकुल मुहरका के मुकदमे में लिखा कि पैगंबर की हदीस थी कि मन माता वलम यारिफ इमाम जमाने ही माता मीततन जाहिलिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इब्न हजर लिख रहा है, मुखालिफ शिया है, और किताब लिख रहा है खुद शियों के रद में अस्सवाइकुल मुहरका, उसके मुकदमे में लिखा है कि चूंकि ये हदीस मुसल्लमात में से है कि जो भी अपने जमाने के इमाम की मारिफत के बगैर मर जाए उसकी कुफर की मौत है, यानी कुफर की मौत है। इस हदीस को लिख के साबित यह करना चाह रहा है कि चूंकि इमाम की मारिफत अशद्द जरूरत में से है, अशद्द जरूरत, बेशक, लिहाजा मुस्लिमों ने रसूल अकरम के जनाजे को बिला गुस्लो कफन घर में छोड़ और सकीफा में इमाम चुनने के लिए चले गए। जी सही है, बिल्कुल। कि आपके अपने मुकदमे में अपनी उस खिलाफत को साबित करने के लिए कम से कम इस अकीदे को तस्लीम कर लिया कि इमामत एक मुसल्लमात में से है मजहब शिया के, बेशक, और इतना मुसल्लमात में से है इस्लाम के, फकत शियों के नहीं इस्लाम के, इतना मुसल्लमात में से है कि इमामत चुनना इतना अहम है उनके यहाँ के रसूल के गुस्लों का इमामत के लिए सकीफा में जाया जा सकता है, रसूल को बिला गुस्ल कफन छोड़ दिया। खुद इब्ने हजर ये बताओ सवायद के मुकदमे में इससे ज्यादा और इसका मतलब ये है कि इनके यहाँ ये मुसल्लमात यानी कुरान करीम के मुसल्लमात में से है अकीदे इमामत। इमामत का बाकायदा मफहूम इमामत तो मुख्तलिफ और मुतअद्दिद मुकामात पर, हमने अर्ज किया कि 12 तो ऐसी आयतें हैं जिनमें इमाम का तस्करा है, फिर चंद आयतें हैं जिनमें खिलाफत के उनवान से है, जनाब आदम को खलीफा, जनाब दाऊद को खलीफा और मुख्तलिफ मुकाम पर, कुछ ऐसे मुकाम है जहां वजारत और विसायत है, जैसे जनाब हारून का तस्करा, इब्राहिम जनाब मूसा के भाई, वजअली वजीरम मिन अहली हारून अकी, वजीर के उनवान, इस तरह मुख्तलिफ शक्लों में। और कहीं ये अल्फाज नहीं है, मफहूम यही है। मसलन आए विलायत इन्नमा वलीयुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनु, ये आए विलायत मशहूर है कि विलायत मखसूस है अल्लाह की, तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ वली अल्लाह है, उसका रसूल है, वल मुमिनून अल्लज़ीना युकीमुना सलात वहुम राकिऊन व युतूना ज़कात वहुम राकिऊन, और वो मोमिनीन वली हैं कि जो नमाज कायम करते हैं और हालत रुकू में ज़कात देते हैं। यहाँ पे ठीक है वो लफ्ज नहीं आए हैं इमाम के, खलीफा के, वजीर के, इस तरह के, लेकिन मफहूम वही इमामत का है। बेशक उसकी मुख्तलिफ दलाइल, अव्वलन हसर विलायत इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, खुद विलायत का हसर करना, इसका मतलब यह है कि यह विलायत जो यहां बयान हो रही है यह विलायत वो उस विलायत से अलग है जो कहा जाता है अल-मुमिनून औलिया बाज़ुहुम बाज़िन मसलन, मोमिनून दूसरे के दोस्त हैं, भाई हैं, वली हैं, वो दूसरे दोस्ती के माने में, यहां पे विलायत का हसर होना बता रहा है कि अगर ये विलायत वो आम विलायत होती तो हसर मुहमल है, मुजमल है, अल्लाह कह रहा है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वली है, और दूसरी जगह कहा मोमिनीन एक दूसरे के वली हैं, इसका मतलब है कि वो वली और है, ये वली और जी। इसके माना विलायत और सरपस्ती के हैं कि जो अल्लाह अपने महसूस कर रहा है कि अल्लाह वली है, रसूल वली हैं, और वो वली हैं जो हालत रुकू में ज़कात देते हैं, नमाज कायम करते हैं, हालत रुकू में ज़कात देते हैं। तो अब यहाँ मिज़दाक की तरफ इशारा हो रहा है कि तमाम के तमाम मुफसरीन ये आयत यूं ही मुजमल मुबहम नाजिल नहीं हो गई है, बहरहाल जब ये आयत नाजिल हुई है तभी लोग तोड़ेंगे रसूल के पास कि हुजूर हालत रुकू में ज़कात किसने दी है, कौन देता है, कब दी गई है। तो खुद ब खुद अपने पराए तमाम मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हालत रुकू में अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम ने ज़कात दी है, और ये आयत मौलाए कायनात की शान में नाजिल हुई, यानी आयत में वही अकीदे इमामत भी है
हस्र विलायत को हस्र करके, महसूर करके कि विलायत फकत अल्लाह की है, रसूल की है और अली की है, और फिर मिज़दाक की तरफ भी इशारा है। उसके अलावा आए गदीर मसलन या अय्युहर रसूल बल्लिग, आए बल्लिग के नाम से मशहूर है जी। यहां अपने पर आए तमाम मुफस्सरीन मोतकिद हैं कि ये आयत गदीर में नाजिल हुई है और पैगंबर को तदरीजन हुक्म मिलता रहा है कि आप ऐलान विलायत करें, ऐलान विलायत करें, और पैगंबर मुनाफिकीन के हालात को देखते हुए थोड़ा तामुल कर रहे हैं, मक्के से बाहर निकले, फिर आयत आई, थोड़ा आगे बढ़े, फिर आयत आई, और फिर टुकड़ों टुकड़ों में आयत आती रही, और आखिर में जब अल्लाह की तरफ से ये बाकायदा जमानत ले ली गई है, वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, इस आयत का इमा है, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालता वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, अल्लाह आपको लोगों के शर से महफूज रखेगा। यानी यहां से खुदावंद आलम मुनाफिकीन के दिलों से वाकिफ है, वो देख रहा है कि अगर अली की विलायत का ऐलान हो जाता है तो मुनाफिकीन ये कुछ ना कुछ हरकत करेंगे। बेशक तारीख के कई मरतबा इन्होंने रसूल अकरम को कत्ल करने तक के हालात और माहौल बनाया है। सही, वो यहां से मफहूम के साथ साथ उस मिज़दाक के हकीकी इल्लत भी आश्कार हो जाती है जी। कि अब सवाल ये आता है कि ठीक हमने मान लिया जनाब मफहूम इमामत कुरान में है, चूंकि लफ्ज इमामत कई जगह आया है, खिलाफत के उनवान से, वजारत के उनवान से, विसायत के उनवान से, तो फिर क्यों इन इमामों का नाम नहीं आया, ये सवाल दूसरा हो जाता है जी। अगर इमामत का अकीदा इतना मुसलमात में से है इस्लाम में कि जिसको कुरान ने सराहतन तस्करा किया है, तो फिर क्यों इमामों का नाम नहीं, यही से हमें जवाब भी नजर आता है कि देखिए खुदावंद आलम ऐलान कराने ही में हालात को देख रहा है कि अगर आपने, रसूल अकरम ने सराहतन ऐलान कर दिया तो कितने खतरात हैं जी। पहले कहा पहुंचे पैगंबर खामोश हैं, फिर कहा व इन लम तफअल फमा बल्लगता, अगर नहीं पहुंचाया यानी शिद्दत आ गई है, अभी तक था तो पैगाम में विलायत पहुंचाइए, खामोशी है तो फिर आगे बढ़ता है, व इन लम तफअल फमा बल्लगता, अगर आपने विलायत अली का ऐलान नहीं किया तो गोया रिसालत का कोई काम अंजाम नहीं दिया। बेशक इतनी शिद्दत के साथ कि कोई काम नहीं, यानी सारी 23 जहमते मेहनत रसूल की बर्बाद अगर मौलाए कायनात की विलायत का ऐलान ना हो, इस शिद्दत के बावजूद भी यानी हालात इतने संगीन हैं कि हालात इस आयत के लबो लहजे से बदलता है, इतने संगीन हालात कि पैगंबर फिर भी तहम्मुल फरमा रहे हैं। जब उधर से जमानत नामा आ गया है वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, अल्लाह लोग शर से महफूज रखेगा, तब आपने गदीर का ऐलान, तो यहां से खुद वो सवाल का जवाब वाज़े हो जाता है कि अगर सराहतन मौलाए कायनात और आइम्मे ताहिरीन का नाम सराहतन कुरान में होता जी। एक जवाब इसी आयत से जाहिर है, तो ये दो खतरे थे। बेशक खतरा ये होता कि ये लोग कुरान को तहरीफ कर देते, यकीनन जैसे यहूदियों ने, ईसाइयों ने अपनी अपनी किताबों को तहरीफ किया है, ये कुरान करीम को तहरीफ करते और मौलाए कायनात का नाम या बिल्कुल निकाल देते या उनके नाम की जगह किसी और का नाम रखते, जैसे कि तारीख गवाह है कि बनी उमैया ने कुछ मुद्दत के लिए सूरह आले इमरान को आले मरवान के नाम से लोगों में मशहूर किया। अल्लाह, कुरान का सूरह सूरह आले इमरान जी। लेकिन वो आले की जगह आले मरवान और पब्लिक में मशहूर होने लगा, लेकिन चूंकि जाहिर है सारे के सारे बनी उमैया नहीं थे, दूसरे सहाबा भी जिंदा है, खुसूसन आइम्मे ताहिरीन का जमाना है, बहरहाल वो बात ज्यादा दिन तक नहीं चली, जब उनकी हुकूमत खत्म हुई तो उनकी ये बिदतें भी इसी हद तक खत्म हो गई। तो ऐसी अगर सराहतन नाम होता तो पहला तो खतरा ये था जी कि कुरान में तहरीफ आ जाती, ये लोग कतअन यहूदियों और ईसाइयों की तरह कुरान करीम में तहरीफ करते। दूसरा खतरा ये था कि ये लोग फिर इस नाम के अपने बच्चों के नाम रख के उनको बहैसियत मिज़दाक दिखाते कि जनाब ये मुराद अली, ये अली इब्ने तालिब नहीं है बल्कि अली इब्ने फला है, अली इब्ने फला है। जैसे कि आपने देखा महदविया, चूंकि हमारी गुफ्तगु इमाम जमाना के मुसलसल सिलसिले में है, आप इन्हीं तारीख में देखें, चूंकि पैगंबर की जबान पर महदी उम्मत का तस्करा बहुत है कि आने वाले जमाने में आएगा महदी आएगा, तो हमने तारीख में इतना देखा है कि बाकायदा इन खुलफा में बहुत से अपने बच्चों का नाम महदी रखते थे और फिर यही कह के तारुफ कराते थे कि मेहदी उम्मत मेरा ये बच्चा है। अल्लाह, बनी उब्बास में बाकायदा कई लोग मेहदी हादी ये गुजरे हैं। बेशक क्यों,
फकत इसी अकीदे के तहत कि लोगों का अकीदा है कि मेहदी आएगा, तो चलिए एक खलीफा अपने बच्चे का नाम मेहदी रख रहा है और लोगों को तारुफ करा रहा है कि वो मेहदी जो हदीस पैगंबर में है उससे मुराद ये मेरा बच्चा है जो पल रहा है और बड़ा होकर खलीफा होगा और ये अदल इंसाफ। तो यानी तहरीफ है इस उनवान से कि बाकायदा मिजदाक में मुश्किल पैदा करके लोगों के अकीदों को खराब करना कि जनाब यहाँ पे मेहदी से मुराद ये नहीं बल्कि ये वाला मेहदी है। तो अगर आइम्मे ताहरीन का सराहतन नाम होता तो दूसरी मुश्किल क्या होती? दूसरी लोग उन हकीकी आइम्मे ताहरीन की जगह पर अपने बच्चों का नाम रख के और फिर साबित ये करते कि इस आयत से मुराद ये है, इस है कि ये फिर तहरीफ लफ्जी से भी ज्यादा खतरनाक तहरीफ। यकीनन चूंकि लफ्जी में ये होता कि जनाब लगा दिया है पूरा कुरान का कुरान मौजूद, लेकिन अगर ये मिजदाक में तहरीफ करने लगते कि जनाब मुराद ये अली नहीं वो अली है, ये हसन नहीं वो हसन है, ये हुसैन नहीं वो हुसैन है, तो फिर दीन और भी ज्यादा बर्बाद हो चुका होगा। लिहाजा खुदावंद आलम ने ये मसलहत रखी। उसके अलावा जो असल कमाल होता है वो कमाल ये होता है कि वो सिफात बयान किए जाते हैं कि जो असल महवर होते। लिहाजा कुरान करीम ने कि जब मसले इमामत को रखा है तो इमामत को रखने के साथ साथ शराइत इमामत कुरान में बयान, शराइत सही। अब जब शराइत इमामत बयान हो गए हैं तो अब जिसके अंदर भी ये शराइत पाए जा रहे हैं वो इमाम, उनमें इल्म लदुन्नी का होना। आप देखें जितने भी आए हैं उन सब के पास इल्म लदुन्नी है। वअल्लम आदम अलअस्मा, अल्लाह ने आदम को तालीम दी है। अल्लाह अकबर। आदम किसी मदरसे में नहीं पढ़े हैं, चूंकि आदम से पहले कोई था मदरसा ही क्या, इंसान ही नहीं है। अब बिल्कुल वहां पे कुरान कह रहा है वअल्लम आदम अलअस्मा, आदम को तालीम दी। अल्लम का फाइल कौन है? अल्लाह ने जनाब आदम को तालीम दी। इसी तरह आप तमाम तमाम अंबिया को देखते चले आए, जनाब ईसा आखिर तक जनाब ईसा का तस्करा यही के वजअलनी नबिया व आतानी किताब वजअलनी नबिया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, इन्नी अब्दुल्लाह आतानी किताब, मुझे अल्लाह ने किताब दी है, मैं किताब लेकर आया हूँ। सब जानते हैं कि ईसा जनाब मरियम की गोद में है और गोद में उनकी गोद में कोई किताब नहीं है, किताब लेकर आया हूँ। क्या मतलब? यानी इल्मे किताब अपने सीने में लाया हूँ। सुभान अल्लाह। ना जनाब ईसा ऐसा नहीं था कि जनाब मरियम आई हैं आगोश में जनाब ईसा हैं और फिर ईसा की गोद में कोई किताब है, किताब नहीं है। आतानियल किताब का मुराद यह है कि इल्मे किताब मेरे सीने में है। सुभान अल्लाह। आदम से लेके ईसा तक हर नबी इल्म लेके आया है। लिहाजा पहला मबना तो ये होना चाहिए कि इमाम की शराइत यूं हो कि इमाम इल्मे लदुन्नी रखता हो, अल्लाह इल्मे इलाही का हामिल हो। लिहाजा ये मिस्ताकी कैफियतें हमने मौलाए कायनात और आइम्मे ताहिरीन में देखी हैं कि मौलाए कायनात तन्हा वो जात है कि सलूनी सलूनी के दावे फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह। जो भी पूछ लो उससे पूछ लो, वरना बाकी जिन लोगों ने दावे किए भी हैं खिलाफत के और हुकूमत के, इल्म के मैदान में वो भी कहते हुए नजर आए हैं कि अगर अली ना होते तो हम हलाक हो जाते। अल्लाह अकबर। सुभान अल्लाह। बेशक ये है कि पहली शर्त इमामत इल्म है जी, इल्म फकत अमीरुल मोमिनीन के अलावा कहीं नहीं है। बेशक। दूसरी शर्त इमामत इस्मत है। दलील आए तफीर इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुधहिबा अनकुम रिज्स अहलल बैत, हमने हर तरह के रिज्स को तुमसे दूर रखा है। बेशक। लिहाजा अब इस मिस्दाकी कैफियत में अमीरुल मोमिनीन चादर फातिमा में जमा है, इमाम हसन है, इमाम हुसैन है, बाकी जो लोग हैं उनका नये के आए तफीर के मिस्दाक नहीं है बल्कि अमली तौर से उनकी जिंदगी में इस कदर गुनाह नजर आ रहे हैं कि खुद उनके मानने वालों ने भी कबूल किया है जी। यानी ऐसा नहीं है कि जनाब हम कह रहे हैं, नहीं, उनके मानने वालों ने भी। इस तरह इमामत के फिर कुछ शराइत हैं जो हमने बतौर इख्तसार बयान कर रहे हैं जी। कि ये अगर पाए जा रहे हैं तो हमारा आपके सवाल का जवाब ये हुआ कि बहरहाल कुरान करीम में इमामत का सराहतन तस्करा है। बेशक। और मिस्दाक का भी इशारा है कि कौन इसका मिस्दाक इमामत है। बेशक। और अगर नाम नहीं भी आया है तो उसकी वजह कुरान की हिफाजत और दीन की हिफाजत है। बेशक। ताकि होने पाए कुरान में और अकीदा और दीन में तहरीफ न होने पाए। लिहाजा वरना कुरान नबूवत की तरह इमामत बिल्कुल इसी तरह शफाफ है कि जैसे नबूवत शफाफ। बेशक बेशक। किबला हमारे पास तकरीबन अभी इसी टाइम आपके गुफ्तगू के दौरान भी तकरीबन 3 सवाल आए हैं, तो मैं इंशाल्लाह अल-अज़ीज़ फिर कभी आपसे टाइम लेके इंशाल्लाह ये सवालात भी आपके खिदमत पे पेश करता रहूँगा। अभी भी हमारे पास एक लिस्ट सवालात की मौजूद है और 10 मिनट का टाइम भी है, 10-12 मिनट,
तो मैं आप सब सवाल एक इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के उनवान से आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ कि ज़हूर ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम एक अम्र इलाही है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर रवायात को देखा जाए तो दुआ की और फ़र्ज की दुआ की और ज़हूर की दुआ की नहायत ही ताकीद की गई है। तो सवाल यह है कि जी क्या जी मोमिनीन की दुआएं ये ज़हूर के वक्त को नज़दीक कर सकती है, दरहाली के ये एक इज़्न इलाही भी है, तो इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। जी देखिए, हकीकत ये है कि ये मसला ज़ुहूर अम्रे इलाही है, जी ज़ुहूर अम्रे इलाही है, लेकिन ज़ुहूर का मुकद्दम और मुअख्खर होना ये उस अम्रे इलाही से जुदा है। बिल्कुल ऐसे जैसे मेरी मौत अम्रे इलाही है। दुनिया का कोई भी इंसान ऐसा नहीं है कि जो जिसको मौत नहीं आने की। बेशक इन्नकुम इन्नहुम लमय्यतून, बेशक मौत सबके लिए है, ये मौत है अम्र इलाही, जी हतमी भी है, मौत हतमी तस्करा कुरान में है। उसके बेशक अलावा कोई साहिब रूह ऐसे नहीं है जिसके लिए मौत ना हो। कुरान में मुख्तलिफ मौत के तस्करे मुख्तलिफ तरीकों पे मौजूद है। बेशक हर नफ्स मौत का सायका सकना है, जी कुल हर नफ्स को मौत है, लिहाजा मौत अम्र इलाही है, बेशक हतमी है। लेकिन फिर इसी मौत के मुतालिक रिवायात में है कि अगर आप सदका दोगे तो बलाएं टल जाएंगी, आपकी उम्र दराज हो जाएगी। अगर सिले रहम करोगे तो आपकी उम्र में इजाफा हो जाएगा। यानी क्या मतलब? यानी ये आपस में तजाद नहीं है। जी मौत हतमी है, मौत हतमी है, लेकिन मौत के आगे और पीछे हटने में ये इम्कान है हमारे अमाल पे। तुमने अगर कत ताल्लुक किया, कत रहम किया, सिले रहम नहीं किया, तो अल्लाह आपकी उम्र जो है कम करता चल जाएगा। अगर बेशक आप जालिम जुल्म कर रहे हैं तो खुदावंद आलम आपके रिज्क को तंग कर देगा, जी उम्र को तंग कर देगा। बेशक उम्र का तंग होना, उम्र का वसी होना हमारे आमाल की बुनियाद पर, ये एक बदीही सी बात है। और वाकयात आए भी हैं, हमने तारीख में देखे भी हैं। ईसा बेशक का वाकया है कि जनाब ईसा गुजर रहे थे, देखा कि एक जगह खुशी हो रही है, आपने फरमाया कि कल यहाँ पे गिरिया होगा। जी एक उनका हवाली आया, अगले दिन देखा कि वहां फिर खुशी है। उसने जनाब ईसा से जाके कहा कि हुजूर वहां तो कोई गिरिया नहीं था, आप खुद वापस आए। आने के बाद माजरा पूछा तो पता ये चला कि सब लोग खुशी में मशगूल थे। दुल्हन जी ने महसूस किया कि दरवाजे पे कोई फकीर भीख मांग रहा है। जी दुल्हन ने देखा देर हो गई है, कोई नहीं देने वाला। तो दुल्हन अल्लाह उठी, उठने के बाद उसने उस फकीर को जाके सदका दिया, अल्लाह वापस आके बैठ। अब जो अपने बिस्तर पे जहां चौकी पर बैठी थी, तखत पर बैठी थी, सही अब जो उसने यहां पैर रखा तो देखा कुछ उसके नीचे है। अब जो उठाया तो सांप मरा हुआ था, अल्लाह अकबर के पैर उसके सर ही पे अल्लाह रखा गया और सांप मर गया। बेशक जनाब ईसा ने कहा कि यहां जो हमने कहा था कि कल को ये गम का महल बदल जाएगा, माहौल बदलेगा, वो यूं कि ये सांप दुल्हन के काटता, दुल्हन मर जाती, ये खुशी गम में तब्दील हो जाती। लेकिन इसके सदके देने की वजह से सांप मर गया है, इसकी उम्र बढ़ गई। तो अल्लाह इस अकबर तरह जुहूर हतमी है, जुहूर हतमी है, अम्र इलाही है, जी लेकिन जुहूर हमारी दुआओं से, हमारे आमाल से आगे और पीछे हो सकता है। सुभान इसके अल्लाह तखर में कोई मुश्किल नहीं है, बेशक चूंकि देखिए आपस में टकराव नहीं है। जैसे हमने मौत की मिसाल दी है, जी मौत हतमी है लेकिन मौत आगे पीछे हो सकती है हमारे आमाल की बुनियाद पर। आमाल अच्छे होंगे, सत्य होंगे, सिले रहम होगा तो हमारी उम्र बढ़ेगी, मौत टल जाएगी। बेशक हमारे गुनाह बढ़ेंगे, कत रहम होगा तो हमारी मौत घट जाएगी और नतीजे में करीब आ जाएगी। बेशक यही सूरत हाल है इमाम के जुहूर। जुहूर हतमी है, जुहूर में कोई शक व शुबा नहीं है, बेशक लेकिन इसका घटना बढ़ना हमारी दुआओं पर, हमारे आमाल पर मौसर है। बेशक क्योंकि खुद असल गैबत भी, इमाम की गैबत भी हमारे आमाल पर मौकूफ है। जी वरना ऐसा नहीं कि जनाब गैबत, चूंकि जिस जमाने में इमाम गायब हुए हैं उस जमाने में हालात ये थे कि लोगों के अंदर ये लियाकत और सलाहियत नहीं है कि जमाने का इमाम उस वक्त आके हुकूमत करे, क्योंकि बेशक लोग अभी इनके कत्ल ही के दर पे हैं। अभी भी ये शऊर की मंजिल, इल्म की मंजिल आगे बढ़ रही है। बेशक लिहाजा हमारा आमाल इमाम के जुहूर को करीब भी कर सकते हैं, हमारी दुआएं इमाम के जुहूर में ताजील भी कर सकती हैं। जैसे बेशक कि हम दुआ करते हैं आजिल फराजहुम, बेशक और मुख्तलिफ दुआ में हमारी बद आमालियां दूर भी कर सकती हैं। जी अगर हम अपने किरदार को, अपने करेक्टर को इतना गंदा, खुदा ना करे, नाउज़ुबिल्लाह, बहरहाल जितने भी फितने फिसाद हमारे यहाँ होंगे, जी इतना ही क्यों कि
इसलिए कि अम्र इलाही है, लेकिन अम्र इलाही उस हालात के ऊपर है कि हालात अब हैं इमाम के जहूर के या नहीं है। लिहाजा अगर चाहे कि जनाब हमारे अंदर अभी सलाहियत नहीं है कि अगर इमाम जमाने का जहूर इमाम करें भी तो कोई कौम में इसलाह के इम्कान नहीं है, तो जाहिर है फिर यही जहूर तब्दील हो जाएगा, ताखिर में पड़ जाएगा कुछ और दिन के लिए। लिहाजा जहूर का हतमी होना एक अलग मसला है और दुआओं से ताजील का एक अलग मसला है। वो हतमी अपनी जगह हतमी है कि यकीनन जहूर होना है, लेकिन जहूर ताजील व ताखीर हमारी दुआओं पर, हमारे आमाल पर, हमारे किरदार और करेक्टर पर मौकूफ है। क्या और यही वजह है जो मैंने बाकायदा में तौसिया किया है कि तुम ज्यादा से ज्यादा दुआ करो, क्योंकि दुआ ताजी है और तासीर रखने के बाद ये कि ये जहूर हजरत का खुद हमारे लिए फर्ज है, फाजिल फर्ज हम उनके लिए कहते हैं, उनके लिए फर्ज, उनसे ज्यादा हमारे लिए फर्ज है, क्योंकि मोमिन दुनिया कैद खाना है, जिंदान है। जब मोमिन का हकीकी वारिस आएगा, हकीकी इमाम आएगा, हकीकी महबूब आएगा, तो मोमिन गोया जन्नत, यही दुनिया जन्नत में बदल जाएगी हमारे लिए। तो उनके लिए फर्ज तो है, उनसे ज्यादा कहीं हमारे लिए फर्ज है, लेकिन हमारे लिए फर्ज होने के लिए जरूरी क्या है, हम अपने आमाल, अपना किरदार, अपना करेक्टर ऐसा मनाए कि जिससे इमाम देख के खुश हों, हमसे राजी हों, और इमाम की आमद खुद हमारे लिए इतना सबब बने कि खुद इमाम आगे बढ़ के हमें सीने से लगाएं कि हाँ ये मेरा हकीकी मुंतजिर था, ये मेरा हकीकी चाहने वाला था, ये हकीकी शिया था। हम जितना जितना अपने आप को सुधारेंगे इतना जहूर में भी ताजील होगी और हमारे लिए इंशाल्लाह। खिदमत में हाजिर हूँ, मैंने आपके वक्त को देखते हुए इख्तसार से काम लिया है, वरना हमारे पास मुफस्सल गुफ्तगू इस सिलसिले में थी। किबला इंशाल्लाह उल अजीज फिर भी कोशिश करेंगे, अगर आपके पास कोई ऐसा मुनासिब सा वक्त है तो एक दफ़ा फिर भी आपकी खिदमत में, एक दफ़ा क्या हमेशा ही आपकी खिदमत में रहें। सवालात अभी आप यकीन फरमाएं आपके यानी इस प्रोग्राम के दौरान तकरीबन 4 सवाल उसी गुफ्तगू से बिल्कुल रिलेटिव जिसको कहा जाए सवालात आए हैं। टाइम किबला हमारे पास अभी भी 3-4 मिनट है। उम्मत मुस्लिमा के लिए अगर कोई पैगाम है तो किबला बिस्मिल्लाह कीजिए माँ हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के जरिए से। बहरहाल मैं हमारी गुफ्तगू से तकरीबन एक पैगाम और एक मफहूम तो पहुँच चुका है जी। वो ये कि हमें अकीदे इमामत पर मुसल्लम और साबित कदम रहना है, जो हमारी पहली गुफ्तगू थी, चूँकि ये कुरानी और इस्लामी अकीदा है जी। बेशक तो ये कि इमाम हमारे ज़माने का इमाम, जिस पर हमने उस हदीस से भी इस्तफादा किया जो खुद अहले सुन्नत के यहाँ भी है, हमारे यहाँ पे भी, कि मन माता वलम यारिफ इमाम ज़माने ही माता मीतन जाहिलिया, बेशक ये हम मुसल्लमात में से है और उनके भी मुसल्लमात में से। लिहाजा इमाम इसका मतलब है माता इमाम ज़माने ही, यानी अगरचे वो हदीस को मानते हुए ताबीर करते हैं कि मुराद इमाम से कुरान है, जबकि कुरान यूँ नहीं हो सकता है कि कुरान के साथ लफ्ज ज़माने ही सही नहीं है, क्योंकि कुरान हर जमाने का एक ही कुरान है। बेशक लफ्ज़ ज़मान बता रहा है कि इमाम अलग अलग हैं, लिहाजा इस जमाने का एक मुस्तकिल इमाम है जिसको हम इमाम ज़माना के नाम से याद करते हैं। इमाम ज़मान से हमें अपनी वाबस्तगी, अपनी मोहब्बत, अपनी मवद्दत, जो अजर रिसालत भी है, इस शक्ल में अंजाम देनी है कि वाकई हमारी इस मवद्दत और मोहब्बत को इमाम को बाकायदा इसका एहसास हो कि हाँ ये शख्स हमारा अपना है, यानी फकत लिसानी ना हो, फकत हमारी जबान पे ना हो कि हम शिया हैं इमाम के मानने वाले हैं, बल्कि हमारा किरदार, हमारा करेक्टर, हमारा अमल ये बताए कि हाँ हम इस अकीदे के हामिल हैं कि कोई हमारे अमल को देख रहा हो। कुल अमलु सरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मोमिनून सूरह तौबा में, कि कह दो इनसे कि जो चाहे सो अंजाम दें, लेकिन याद रहे तुम्हारे हर अमल को अल्लाह देख रहा है, अल्लाह हाजिर नाजिर है, वह रसूलहु रसूल देख रहे हैं और आइम्मे ताहिरीन देख रहे हैं। लिहाजा हमारे ज़माने हमारे आमाल पर हाजिर नाजिर है, और जब हमारा ये अकीदा मुसल्लम होके हमारे दिलों में रासिख हो जाए कि हमारे जमाने का इमाम हमारे आमाल पर नजर रखे हुए है, हमारे जमाने इमाम के सामने हमारे आमाल ऐसे ही हैं जैसे हमारे सामने हमारे हाथ की हथेली, बेशक तो फिर हम कभी भी गुनाह की तरफ नहीं जाएंगे। हमारी हमेशा कोशिश होगी कि हम अपने आमाल सही करके खुद अपनी भी इसलाह कर सकें और अपने ज़माने के इमाम को भी अपने आप से राजी और खुशहाल कर सकें। लिहाजा हमारी मोमिनीन से
जो पैगाम है हमारा पैगाम, बहरहाल मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ, जी लिहाजा सलामत रखें वैसे आपको। पैगाम की शक्ल में, कि हम अपने आप को हकीकी मौला का चाहने वाला बनाने के लिए जरूरी है कि हम अपने लिए अपने किरदार को सबसे पहले संभालें, और यही हमारे मौला की खुशनुदी का सबब भी है, इसलिए कि हमारी पहचान से मौला की भी पहचान होती है। कूनू बेशक लना ज़ैनन वला तकूनू लना शैना, बेशक हमारे लिए बाइस हमारा आमाल हमारा किरदार मौला की पहचान का सबब बनेगा। लिहाजा हमारे अपने लिए भी मुफीद यही है, हमारे दीन के लिए भी यही मुफीद है, हमारे मौला के लिए यही मुफीद है। यही हमारा एक हकीर का पैगाम है कि अपने बिल्कुल मौला की इस्तकबाल और इंतजार में सबसे बड़ा काम हमें यही करना है कि अपनी इसलाह, अपने दीन की इसलाह, अपने अमल की इसलाह, अपने ईमान की इसलाह, अपने ईमान पर साबित कदम और अपने किरदार और करेक्टर की इसलाह। जितनी भी हम अपनी इसलाह करते चल जाएंगे, इतना ही जुहूर भी नजदीक होगा, बेशक हमारे लिए भी होगा और खुद हजरत के लिए भी बाइस खुशनुदी और उनकी खुशी व खुर्रम का सबब बनेगा। हमें इंशाल्लाह उम्मीद है मोमिनीन हमारे इस मुख्तसर को से पैगाम को अपने दिल पर लेंगे और फिर यकीनन कोशिश करेंगे कि अपने जमाने के इमाम को अपने आमाल से खुशहाल कर सकें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। किबला मौला आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, और एक दफ़ा फिर भी इमाम हुसैन सलाम टीवी के तमाम अरकान और इमाम हुसैन सलाम मीडिया ग्रुप की तरफ से आपके नहायत ही ममनून और मशकूर हैं। मैं भी आप सभी हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम मोमिनीन की खिदमत में बहरहाल शुक्रिया के साथ साथ फिर मुजद्दद सलाम अर्ज करता हूँ। अलैकुम सलाम। मौला आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, मौला आपको सेहत और तंदरुस्ती अता फरमाए। किबला इंशाल्लाह होला अजीज़, फिर भी हमारी दिली ख्वाहिश होंगी कि आप दोबारा भी हम आपके खिदमत में रह सकें इंशाल्लाह। और अब तक के लिए इल्तिमास दुआ, फ़ी अमानिल्लाह, से सबसे खुदा हाफिज़ी करता हूँ, खुदा हाफिज़ व नासिर। खुदा हाफिज़ खुदा हाफिज़। जी ये थे हमारे साथ हमारे शफीक और नहायत शफीक उस्ताद अल्लामा सिप्ते हैदर ज़ैदी साहब, और हमेशा की तरह एक उस्ताद की जो है अहमियत है, एक उस्ताद की जो हैसियत है हौज़ इल्मी मशहद मुक़दस में, और बिल्कुल ऐसे ही होता है कि जब आप उलमा और इन असातीद के सामने बैठते हैं तो इससे दिल इंसान के दिल में वो नूरानियत पैदा हो जाती है कि जिसके इंसान अंदाज़ा तक नहीं कर सकता। यानी यही चीज़ें हैं कि हम लोगों ने सुलहा उलमा और फुकहा की खिदमत में रह के ही कुछ ना कुछ सीखना है, और अपने वजूद में जो नूरानियत लेके आनी है वो इन्हीं इन्हीं शख्सियात की बदौलत ही आएगी। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा उलमा सुलहा फुकहा इनकी खिदमत करनी चाहिए, और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से तवस्सुल करना चाहिए। तवस्सुल नहायत ज़रूरी है, क्योंकि तवस्सुल के ज़रिए से ही इंसान उस मंजिल हकीकी तक पहुंच सकता है कि जो हकीकत एक इंसान की जो शान और शौकत है। तो हमें एक इंसान कामिल बनने के लिए सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो तवस्सुल के ज़रिए से उस मंजिल मकसूद तक पहुंचना है, और इसके लिए ज़ाहिर है कि हमें बहुत सारी मेहनत भी करनी होगी, क्योंकि बग़ैर मेहनत के बग़ैर साई के आप किसी मकसद तक नहीं पहुंच सके, हत्ता दुनियावी किसी मकाम तक नहीं पहुंच सकते। तो फिर ये तो खुदा ही मकाम है, और इसके लिए ज़ाहिर है कि हमें दुआ की ज़रूरत होगी, और सबसे बेहतरीन दुआ यही है जो हमेशा हमें करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीक अल फरज।